Excuse me. क्या हुआ? आपको मेरे बाल बहुत अच्छे लग रहे हैं क्या? What's up guys, this is AJ, we are back with another video। क्या ये पॉसिबल है कि बिना ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट किए फॉरेक्स और दूसरे मार्केट में पैसे कमा सकते हैं? मैं खुद ट्राई किया हूँ लेकिन वो इतना आसान नहीं। कुछ हफ्तों पहले मैंने एक YouTube चैनल देखा है जहाँ पर मैंने देखा वो पर्सन इस फील्ड के रिलेटेड अपनी सारी एक्सपीरियंस शेयर करता है, वो कैसे अलग अलग प्लेटफॉर्म पर ट्रेड कर सकता है, बहुत सारी प्रॉफिट कमाता है और फिर वो अपनी सब्सक्राइबर को बताता है उन्होंने ये कैसे किया। उनका नाम है सौम्यो रॉय और उनका एक YouTube चैनल भी है जिसका नाम है सौम्यो रॉय। सक्सेस कैसे अचीव कर सकते हो और हम उनसे सीख सकते हैं कैसे पैसे कमाए। मुझे तो उनका चैनल बहुत अच्छा लगता है। मुझे लग रहा है इस साल के एंड तक या उससे भी पहले 500 से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर होंगे। तो जाइए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लिंक्स गिवन इन द डिस्क्रिप्शन। अभी आपको रुक जाना चाहिए, बहुत ओवर हो रहा है। मेरे को नींद आ रही है ना। नहीं, पर मुझे नहीं चाहिए कि आप मेरे ऊपर सो। अरे तो नींद आ रही है तो अरे पर मेरे को नहीं चाहिए, क्या नहीं चाहिए? आप मेरे ऊपर सो। अरे मेरे को टेका चाहिए ना। नहीं नहीं नहीं, किसी और के पास, किसके पास जाओ? किसी भी और के पास। तो आप किसको बुलाओ? हेलो, क्या कर रहे हो आप? सो रहा हूँ। इधर कोई सोता है? घर पे जाके सोना। हाँ, घर नहीं है ना, क्योंकि आप हो इसलिए। आप मतलब आप सोने के लिए हो। हेलो, बाय बाय। क्या हुआ? क्या प्रॉब्लम है आपका? नींद आ रही है। क्या मालूम, 4 दिन से सोया नहीं इसलिए। क्यों 4 दिन से सोया नहीं? क्योंकि आपके साथ घूम रहा था मैं इसलिए। कभी हेलो, एक्सक्यूज मी। हाँ, नहीं पर मेरे को इधर ही सोना। नहीं पर मैं यहीं सोऊंगा। तो मैं वहाँ पे जाऊँ। हाँ ठीक है, जाओ। आप जाओ वहाँ पे। हाँ मैं क्यों जाऊँ वहाँ पर? यहाँ पर मेरा नाम लिखा है, कहाँ लिखा है? देखो ना। कहाँ? ये देखो, RASHIR। कहाँ लिखा है नाम? ये देखो ना, दिखाया ना आपको। क्या नाम है अभी नींद आ रही है, सोने तो रात भर सोया नहीं हूँ मैं। आपका? आप क्या करूँ? हो गया? हो गया? नहीं हुआ सो गया। और के पास जाओ प्लीज। हाँ आप किसी और के पास जाओ। कैसे जाऊँ? नहीं, आप नहीं, किसको नहीं, बुलाओ नहीं, ना। आप जाओ। नहीं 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 आप नहीं, मेरे को इरिटेट मत करो प्लीज। मैं आपको irritate नहीं, नहीं कर चाहिए, रहा। please। नहीं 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 चाहिए। नहीं, मैं आपको नहीं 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 नींद आ रही है, आप सोने नहीं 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 दे रहे हो। प्लीज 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 हाँ जाइए जाइए। कैसे कैसे जाऊँ? नहीं आप जाइए, चल कैसे के जाओ? जाइए जैसे जाते हैं। कैसे? मेरे चल पास के पैर जाइए, नहीं है पर। चल के जाइए। हाँ चल के जाइए। नहीं है पैर। मैं यहाँ से वहाँ उधर जाइए। किधर? रिक्शा मिल जाएगा फिर आप चलेंगे। रिक्शा मिल जाएगा? रिक्शा और कैसे भी मिलेगा? लड़कियां अच्छा आप हैं। पकड़ा के दो, रिक्शा और पकड़ा भी के लड़के दो। हैं, आप चलेंगे। और भी तो आप उन लोग को बुलाओ, मैं उन लोग के पास नहीं। हाँ कैसे जाऊँ मैं? चल के। चल के तो मेरे पास पैर ही नहीं है पर। नहीं नहीं जाइए पैर दुख रहा है, 4 दिन से सोया नहीं होना, सुस्ती आ गई है। प्लीज प्लीज प्लीज। हाँ इरिटेट मत करो। अच्छा इतना रिक्वेस्ट मत करो, बॉयफ्रेंड बनने के लिए मेरे बन जाऊंगा मैं, ऐसे ही क्या? बोल दो आप ही इतना रिक्वेस्ट करो प्लीज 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 प्लीज। सोने दो ना आप। अच्छा वापस शिफ्ट हो ना उधर पे। सोने दो ना, क्यों? नींद आ रही है। क्यों पर? क्यों मतलब? इधर ही क्यों? नींद कैसे आती है? क्या पता? जब सोते नहीं तभी आती है ना। हाँ तो फिर सोने दो ना। नहीं ना, फिर उधर जाके सोना। उधर भी जगह है, उधर भी दूसरी जगह भी है। नहीं पाँव टेका रखने की जगह नहीं है, टेका रखने की जगह नहीं है। बाय। एक्सक्यूज मी। एक्सक्यूज
मी हेलो भैया क्यों बोल रहे हो आप? मैं क्या पावा वाला दिखता हूँ क्या आपको? हाय भाई भी नहीं, ब्रो बॉयफ्रेंड। शट अप शर्ट अप करूँगा तो ऐप दिख जाएंगे। सॉरी। अरे पर दूसरी जगह भी है, इधर ही क्यों? So hope you guys like the video. If you like the video, please give it a big thumbs up, share this video and subscribe to my channel.